ना बचा हुआ थोड़ा वक्त अपनी कार को नाकामयाबी से बबल रैप करने में लगा दिया। ऐसे काम नहीं बनने वाला। पता है अभी क्या वक्त है? क्या? वक्त है कार गिराने का। बबल रैप की वजह से ये आलिशान लग रहा है। ब्लेक, क्या लगता है लैम्बोर्गिनी बच पाएगी? पूरा यकीन है जिमी। इसे मुझसे ज्यादा यकीन है। मुझे इस बार पूरा यकीन है। मैंने वॉलमार्ट की सभी एयर मैट्रेसेस खरीदी हैं। उम्मीद है वो उसे बचा पाएंगी। मैंने सारी कोशिशें कर ली। ये लो एक फीस्टेबल्स बार ब्लेक। वाह, थैंक यू मिस्टर। इस तरह अगर तुम कार खो भी देते हो तो अच्छा चॉकलेट तो खाओगे। ये वॉलमार्ट में अवेलेबल है। हमारे नए बार ट्राई करिए। मैं जानना चाहता हूँ आपको क्या लगता है। पर कुछ भी हो, तुम्हारे पास है 3 बाउंसी कासल्स और पूरी 150 मैट्रेसेस और कितने तकिए हैं? 150। पूरे 150 तकिए और 2000 कार्डबोर्ड बॉक्सेस। क्या वो लैम्बोर्गिनी को बचा पाएंगे? हाँ,